लकड़बग्घा एक मांसाहारी स्तनधारी जानवर है जो मुख्य रूप से अफ्रीका और एशिया के कुछ हिस्सों में पाया जाता है। यह हाइनिडे परिवार का सदस्य है और इसकी 4 प्रमुख प्रजातियां हैं: धब्बेदार लकड़बग्घा, धारीदार लकड़बग्घा, भूरे लकड़बग्घा और एयरवुल्फ। इनमें से धब्बेदार लकड़बग्घा, स्पॉटेड हाइना, सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्ध होता है। लकड़बग्घे अपने मजबूत जबड़ों और तीव्र पाचन तंत्र के लिए जाने जाते हैं, जिससे वे हड्डियों तक को आसानी से चबा सकते हैं। ये आम तौर पर झुंड में रहते हैं, जिसे क्लैन कहा जाता है। खास बात यह है कि लकड़बग्घों के समाज में मादा लकड़बग्घाओं का वर्चस्व होता है, जो नर की तुलना में बड़ी और अधिक ताकतवर होती हैं। इन्हें अक्सर स्कैवेंजर माना जाता है क्योंकि ये मृत जानवरों का मांस खाते हैं, लेकिन ये कुशल शिकारी भी होते हैं और झुंड में मिलकर बड़े शिकार कर सकते हैं। इनकी हंसी जैसी आवाज संचार का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होती है। लकड़बग्घे 60 किलोमीटर प्रति घंटा तक दौड़ सकते हैं और कठिन परिस्थितियों में भी जीवित रहने की क्षमता रखते हैं।